आज मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह आपको बिस्मिल्लाह गोट फार्म की तरफ से आज आपको एक बड़ी आपको सरप्राइज़ आपको मिलने वाली है। और पूरी लाट में ख़रीदने पे ना एक मुंद्रा आपको फ्री मिलेगा। रेट सुनना इंशाल्लाह, रेट भी आपको बहुत ही पसंद आएगा। वीडियो आपने मुकम्मल देखने होगी। जो रेट आपको बताऊँगा यकीनन आपका दिल मेरे भाई खुश होगा। उम्मीद है मुझे जैसे रेट आपको बताऊँगा ना, मुझे फ़ौरन कॉल करेंगे, कहेंगे यार यूसुफ भाई ये हमारे लिए जानवर रोक दें। लेकिन आना पड़ेगा खुद। अगर नहीं भी आ सकते, ये उन दोस्तों के लिए भी ऑफ़र है जो परदेश में बैठे हुए हैं, जो कहते हैं यार यूसुफ भाई हमें एक मुनासिब पैसों में लाट हमें मुंदरों की चाहिए, हम सिर्फ कुर्बानी का सीज़न लगाना चाहते हैं, अच्छी लाट हो, बहुत इंतहाई मुनासिब हो। लेकिन एक इसमें लाट ख़रीदने में एक मुंद्रा आपको फ्री दूंगा। एक मुंद्रा के से मैं आपसे पैसे नहीं लेने। वीडियो सिर्फ मुकम्मल देखनी होगी। बाकी मैं आपको नस्ल भी बताता हूँ मेरे भाई, कौन सी नस्ल मैं आपको दिखा रहा हूँ और टोटल तादाद के हिसाब से कितनी है और कितने मुंद्रे ख़रीदने पर फ्री मिलेगा मेरे भाई। एक बात इंशाल्लाह मैं आपको तफसील में बताऊँगा, इनके वज़न बताऊँगा। ये खड़े हुए सबसे पहले बताऊँ, डेरा गाजी खान मुंद्रा गोट फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह ये जानवर मौजूद है। मुंद्रा गोट फार्म पे आज स्पेशल लाट आज आपको मिलने वाली है। गुड न्यूज़ एक बहुत आपको एक अच्छी गुड न्यूज़ मिलने वाली है। खुश नसीब वीडियो पूरी देखें, जो कारोबार के सिलसिले में काम करना चाहते हैं, मुनासिब रेट में लाट लेना चाहते हैं, इंशाल्लाह आपको बहुत ही पसंद आएगी ये लाट। पहले मेरे भाई आपको तारीख बताता हूँ। आज 25 तारीख 12वां महीना 2024। आज 25 तारीख की अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो। आज कोई भी गोट फार्म वाला ऐसा रेट आपको नहीं देगा जो अल्हम्दुलिल्लाह जो आज आपको मुंद्रा गोट फार्म की तरफ से आपको रेट मिलने लगा है। इसमें मैं आपको ये बताता हूँ टोटल जो नस्लें मेरे भी मैं आपको दिखा रहा हूँ टोटल कौन कौन सी नस्लें। इसमें कक्के जानवर भी आ रहे हैं और लाखे भी आ रहे हैं। कक्के और लाखे और तादाद के हिसाब से टोटल 18 जानवर है अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं आपको नपवा के भी मेरे भी आपको दिखाता हूँ 18 जानवर ख़रीदने पे एक ही मेरे भी आपको नपवा के दिखाता हूँ। और तारीख मेरे भी मैं भूल गया था 2023 है और नई अपडेट। और मेरे भाई आप ये मुंद्रा देखें मेरे भाई, मुंद्रे की पहचान करनी होगी। और ये मुंद्रा मेरे भी लाट खरीदने में ये वाला मुंद्रा आपको फ्री और गिफ्ट दूंगा। इसके पैसे मैं आपसे नहीं लूँगा। अगर लाट उठाएंगे तो दूसरे साइड का अगर लाट उठाएंगे तो अगर आप 1 2 लेंगे 3 लेंगे 4 लेंगे फिर उनका रेट फिर उनके मुताबिक होगा मेरे भी, अलग नहीं अलग अलग उनके मुताबिक होगा। ये भी मैं आपको बता दूँ 1500 ऊपर नीचे नहीं होगा, उसके मुताबिक होगा। बाकी पहले मैं इनका वज़न बता दूं अपने भाइयों को, इनका वज़न क्या होगा, कम से कम वज़न क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा क्या वज़न है और मैं कहाँ से लेके आता हूँ, ये कहाँ की ब्रीड है। ये मेरे भाई नारी फार्म की ब्रीड मैं आपको दिखा रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह जानवर मौजूद हैं। व्यापारी लोग भी हमारे पास आते हैं मेरे भाई, वो भी हमसे लेके जाते हैं। झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं है मेरे भाई, लेना देना नसीब और मुकद्दर की बात होती है। जहाँ आपका दिल मुतमईन है आप वहाँ से ख़रीदें। लेकिन रेट मेरे लाजमी चेक करने होंगे यार यूसुफ भाई, क्या हम जाए मुंद्रा गोट फार्म के रेट चेक करें, रेट क्या मिलते हैं। मैंने बहुत देखा यार, आपको लोग इतना ज़्यादा डिमांड कर लेते हैं, बता देते हैं वीडियो में कुछ बताते हैं, जब उनके पास चले जाते हो वो कुछ बताते हैं आपको। जो दोस्त लेके गए हैं ना उनको भी पता होगा, उन्होंने भी मुझे कमेंट इंशाल्लाह करना होगा और यहाँ पे कौन कौन जानवर महंगा देता है मेरे भाई। बाकी इंशाल्लाह आपको मज़ा आ गया मेरे भाई। जो मेरी वीडियो देख में आपने रेट सुनना होगा, इनका मैं ये रेट बता दूं मेरे भाई। इनका रेट बोल के मुनासिब, इनका वज़न पहले बताता हूँ। कम से कम मेरे भाई इनका जो वज़न है क्या होगा 30 केजी तक ना, 40-45 केजी तक इनका लाइव वेट और ज़िंदा वज़न है मेरे भाई, ये ज़िंदा वज़न है। बाकी टोटल 18 के जानवर हैं, 17 जानवर के पैसे लूँगा। एक जानवर आपको सबसे बड़ा हैवी जानवर जो है ना ये वाला, ये जानवर आपको गिफ्ट दूंगा। इसके पैसे मैं आपसे नहीं लेने, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जानवरों की अपनी ब्रीड है। हम जिस रेट में भी देना चाहें हम आपको दे सकते हैं। काफ़ी कोई ऐसे गोट फार्म वाले हैं जो ख़रीद के माल अपने पास रखते हैं, जमा करते हैं, जमा करके फिर आपको दे देते हैं। फिर मेरे भाई जहाँ से 3-4 जगह से ख़रीदा माल आपको दे देते हैं तो फिर वो आपको महंगा पड़ जाता है, क्योंकि आप रोज़ी के लिए आते हैं, बच्चों की रोज़ी के लिए आते हैं, आप इतना दूर से भी आते हैं मेरे भाई, आपको जानवर महंगा मिल जाए क्या फ़ायदा है। कम अज़ कम आपके शहर से यहाँ पे डेरा गाजी खान कम अज़ कम 10 से 15 हज़ार जानवर सस्ता मिले तभी आपको फ़ायदा होना, क्योंकि आपने खिदमत एक मेहनत करनी है। मैं भी आपको मेरे भाई 10 से 15 हज़ार जानवर जितने पाकिस्तान के गोट फार्म है ना, 10 से 15 हज़ार मैं जानवर आपको सस्ता देता हूँ।
सस्ता तो इसलिए देता हूँ क्योंकि हमारे अपने जानवरों की ब्रीड है। आपको जितना जानवर चाहिए, 2 चाहिए, 50 चाहिए, 100 भी चाहिए ना, आप आए डेरा गादी खान मुंद्रा गोट फार्म पे। लोकेशन मैं आपको बता देता हूँ, मेरी लोकेशन जो है ना, डेरा गादी खान, जंप रोड, शेरिया पुल और मुंद्रा गोट फार्म। वैसे गूगल मैप पे भी मेरे लोकेशन पे आप आ सकते हैं, ट्रेस करके लोकेशन के ज़रिए आप आ सकते हैं। कुछ मैं आपको नपवा के भी मेरे भी आपको दिखवाता हूँ। बात मेरे भी छोटे और बड़े की नहीं होती भाईजान, बात एक नस्ल एक क्वालिटी की होती है। इनके जो रेट होते हैं नस्ल के मुताबिक होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें नस्ली जानवर अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहा हूँ, ये वो जानवर हैं इनको गरीब और अमीर ख़रीद सकता है मेरे भाई। एक ऐसी क्वालिटी मेरे भी अल्हम्दुलिल्लाह रखें। ये वो जानवर हैं जो आपने अपने डेरे पे ला के पालें और वहाँ पे भी ये सेल हो जाएंगे। बाकी ये देखें माशाल्लाह कितना खूबसूरत माशाल्लाह मैंने आपको जानवर दिखा दिए। मैंने बहुत देखा यार, आप जब मंडी में चले जाते हैं आपको लोग डबल कीमत बताते हैं, आप किसी के हाथ में चढ़ जाते हैं, फिर वो आपकी बात नहीं सुनते, वो अपनी मर्ज़ी से रेट बढ़ाते रहते हैं। बाकी उससे भी थोड़ा होशियार रहना होगा मेरे भाई। आप अगर मेरे पास आना चाहते हैं, मेरे ऊपर इतबार भरोसा रखते हैं मेरे भाई, मैं आपको घर तक आपको गारंटी और ज़िम्मेवारी के साथ आपको जानवर दूंगा। आपने अपने शहर से भी रेट चेक करने होगा, यहाँ से भी रेट आप चेक करना होगा, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। अगर व्यापारी से लेंगे तो वो आप मेरे भी आपको तो रोज़ी के लिए जानवर नहीं मिलेंगे। अगर आप रोज़ी के लिए जानवर लेते हैं, आप उसके पास जाएँ जो ज़िम्मेवार आदमी हो, जिसकी अपनी जानवर की ब्रीड हो, उनके अपने हो, वो जिस रेट पर भी देना चाहे दे सकता है मेरे भाई। अगर ये जानवर ख़रीदना चाहते हैं और 18 जानवर हैं, एक जानवर मैं आपको फ्री दूंगा। बाकी जो है ना 17 जानवर है ना, उससे मैं पैसे लूँगा। रेट फाइनल होगा, रेट मेरे की कमी पेशी नहीं होती मेरे भाई। मैं फिक्स रेट बताता हूँ, रेट मांगने वाली बात मेरे पास नहीं होती मेरे भाई। मैं बात कर रहा हूँ सीधे, लेना देना नसीब की बात होती है। इनका रेट बहुत मुनासिब है मेरे भाई, बहुत मुनासिब। अगर अभी आप नहीं आ सकते मेरे भाई, आप कल आ जाएं, परसों आ जाएं, लेकिन ये होगा टोकन बिना आपको देना पड़ेगा, फिर आपके रोक सकता हूँ, आपके लिए रोक सकता हूँ। अगर जो दोस्त नहीं आ सकता ना, वो कहते हैं हमारे लिए यूसुफ एक कार्गो कर दें, कार्गो मेरे भी तब करूँगा जब आप मुझे पेमेंट क्लियर करेंगे, तभी मैं आपको कार्गो करूँगा। ऐसा टोकन बनाने पे मैं कार्गो नहीं कर सकता जानवर। बाकी ज़्यादा बेहतर यही है, अच्छी बात है, खुद आ जाए। बाकी आपके सामने इनका वज़न और नस्ल भी मेरे भी आपने देख ली होगी। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी नस्ल के मैं आपको जानवर दिखा रहा हूँ। रेट बिल्कुल मुनासिब होगा इंशाल्लाह। मैं रेट सुन के आपका दिल खुश होगा। अगर इसमें एक दो जो पसंद भी अगर आपको आ रहे हैं, आपने कुर्बानी के लिए रखना है ना मेरे भाई, आप रख सकते हैं। लेकिन काम उतना करें जितना आपके पास गुंजाइश हो, अपने गुंजाइश के मुताबिक काम करें मेरे भाई, इंशाल्लाह आप कामयाब ही होंगे। मैं ये चाहता हूँ मेरे भाई, जो परदेश में मेरे भाई और पाकिस्तानी हैं, ओवर पाकिस्तानी, उनको कहता हूँ मेरे भाई, आप अपने आए पाकिस्तान में कारोबार करें, अपने वतन पे कारोबार करें, क्योंकि ये जो कारोबार है ये बरकत वाला काम है, सुन्नत वाला कारोबार है मेरे भाई। आप 4-5 लाख से ना अच्छा कारोबार आप पाकिस्तान में यहाँ पे कर सकते हैं। अगर इस काम में आना चाहते हैं, आप यहाँ से लेके जाएं, आप पालें, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा मेरे भाई, आपको रोज़ी मिलेगी इंशाल्लाह। हाँ, अगर काम करने चाहते हैं, मैं भी आपकी सपोर्ट करूँगा अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी आगे आपके जानवर सेल करवा दूँगा। जो 1-2 लेता है ना, मैं ये कहूँगा यार मेरे फलानी जगह पर जानवर करे, वहाँ से जाके ले लो। बाकी अगर कल आएँ, परसों आएँ, जब आपका दिल करे मेरे भी आप आ जाएं। अगर भेड़ें भी लेना चाहते हैं, जहाँ छोटे बड़े हर साइज़ का मुंद्रा में यहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह आपको मिलेगा। पाकिस्तान के मैंने आपको बोला जितना गोट फार्म है 10,000 15,000 अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको जानवर दे सकता हूँ सस्ता, उससे सस्ता दूंगा। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह जो मेरा दोस्त मेरा भाई मेरे पास आता है ना, उसको मैं कभी हरगिज़ मैं खाली नहीं भेजता। जो उनकी डिमांड होती है, जो मेरे भाइयों की रेंज होती है, मैं उन भाइयों की रेंज के मुताबिक, उनकी डिमांड के मुताबिक मैं उनको जानवर दे देता हूँ। मैं जो इतना दूर से आता है ना, मेरे पास आता है ना, मैं उनकी इज़्ज़त करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि मैं कहीं से ख़रीद के नहीं लेके आया, मैं आपको महंगे जानवर दूँ, ऐसा कभी भी नहीं करूँगा मेरे भाई। अपने भाई को कभी भी इंशाल्लाह और ख़ाली नहीं भेजूँगा। आपके सामने अल्हम्दुलिल्लाह आल पूरा पाकिस्तान के भाई लोग मेरे पास आ रहे हैं, पंजाब से, अपर पंजाब से ना बहुत मेहमान मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह आ रहे हैं। बाकी आप भी हैं, अगर आप कहेंगे यार हम लेट ख़रीदेंगे, लेट मेरे भी इनके जितना लेट करेंगे ना इनके रेट ऊपर बढ़ेंगे, क्योंकि फिर कुर्बानी जितना नज़दीक आते हैं ना, फिर इनके रेट ऊपर चले जाते हैं। उसका वजह क्या है? क्योंकि उस टाइम लोग ज़्यादा ख़रीदने लग जाते हैं, इसलिए इनके रेट ऊपर चले जाते हैं। बाकी मेरे भाई मैं आपको इनका रेट वगैरह मेरे भाई मैं आपको बता देता हूँ। इनका रेट बिल्कुल मुनासिब है और इनका रेट सिर्फ आपके लिए रेट मेरे भाई आप सुन लें। और 18 जानवर हैं मेरे भाई, एक जानवर आपको गिफ्ट दूंगा, 17 से मैं आपसे पैसे लेने होंगे। रेट फाइनल हो गई। इसमें अगर 500 भी कहेंगे ना यार जिससे भाई आप ना मैं सिर्फ 500 छोड़ दें, वो भी नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि फिक्स रेट है अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको बता रहा हूँ।
पाकिस्तान के जितने गोट फार्म है वहाँ पे भी आप चक्कर लगा के मेरे पास, मंडी पे भी चक्कर लगा के फिर मेरे पास है, पता चलेगा यहाँ पर रेट महंगे हैं या कम है। नस्ल आपने देख ली है, सारा कुछ आपने देख लिया, वज़न भी आप लोगों को मैंने बता दिया। इनका रेट जो सिर्फ आपको 4,60,000 के हिसाब से ये 17 जानवर आपको मिलेगा। एक जानवर आपको 18 जानवर एक फ्री मिलेगा। 18 जानवरों के 17 से पैसे लूँगा एक जानवर, और ये वाला जानवर जो है ना ये मैं आपको फ्री दूंगा। पूरी लाट उठाएंगे तो, अगर एक दो इसमें निकालेंगे फिर नहीं होगा मेरे भी। हाँ ये है, अगर ऐब नुक्स वाला जानवर होगा वो मेरा होगा। बाकी ठीक है मेरे दोस्त, उम्मीद है मैंने आपको अच्छी वीडियो बना के दिखाई है। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल, आपने मुंद्रा गोट फार्म चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको दिलचस्पी से आपको वीडियो दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे भाई, आप हमें देखिए इजाज़त। बाकी नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह अपने भाइयों को दोस्तों को मिलेंगे।